Hello friends, today's topic is distance, eccentricity, diameter and radius for a particular graph. So first of all, we discuss what is the distance, yeah, how we calculate distance for a particular graph between two pair of vertices. So by definition, the distance between, first of all we discuss here distance, the distance between two vertices, say U and V is denoted by D U comma V. Okay, so distance between two vertices is denoted by D U comma V is the length of the shortest path. In a particular graph means if we have to cover a distance from U to V, then we traverse from vertex U, and by taking the shortest path we traverse to the vertex V. Okay, so I will explain this distance with the help of an example. For example, if we have a graph like this I name it as A, B, C, D, E, F and G. Okay, now I have to calculate the distance between any two vertices, say A and E, the vertex A and vertex E, this E vertex. Then it means I have to traverse from a vertex A to vertex E by any path. Okay, but I have to take the only the shortest path, because the distance is the length of the shortest path. So see here, if I traverse from A like this, A to B 1, B to D 2, D to E 3, means I have to cover from A to E equals to 3 edges. If I take this path, A to C, C to D and D to E, it will also give the same result. So the distance between A to E, so I will traverse like this, A to B 1, B to D 2, D to E 3. So the distance between A to E is 3. Similarly, if I take an example like this, I have to find the distance between vertex D to G. So I traverse like in many way. For example, D to E, E to F, F to G. But if I move like this, then I cover distance 3. I traverse the 3 edges. But if I move like this, D to E and E to G, then I take the only 2 edges. And as we already know, the distance is the length of the shortest path. So we take traverse the distance between D to E and E to E, E to G. It means 2 edges. So therefore, the length of the between D to G is 2. So this is how we find out the distance between the two vertices. Okay. Now next comes eccentricity. Okay. First of all, I will discuss by definition, and after that I will take one example and calculate all these 4 things. Okay, so eccentricity can be defined as maximum distance. In eccentricity, we take the maximum distance from vertex V to any other vertex. Okay, or we can write as like this, eccentricity of V equals to maximum of distance V comma W, where W is in V of G, is in vertex at VG. Okay, so जो भी हम distance निकालेंगे हर एक vertex V से और बाकी other vertex पर, और उसमें से जो भी maximum होगा वो उस vertex की eccentricity होगी. Okay, now next term is radius. So we define radius as minimum eccentricity among the vertices of G. So we rewrite as radius of G, or like this also, R of G is equals to minimum eccentricity of V, where V in V of G. Okay, and last is diameter.
So we define diameter as maximum eccentricity among the vertices of G. Among vertices of G, and notation like this, di of G or D or G is equals to maximum E of V, where V in Vg. It means if I have to find out the radius or diameter, then I have to calculate eccentricity, and for finding eccentricity I have to calculate distance. So for finding any diameter and radius of any graph, then I have to calculate distance as well as the eccentricity. So by after that, I will take an example. So this is a graph. Okay, this is a graph having 1, 2, 3, 4, 5, 6 vertices, and I have to calculate eccentricity, diameter and radius for this particular graph. यहाँ पर मैंने distance इसलिए नहीं लिया क्योंकि eccentricity मतलब मुझे distance automatically calculate करना ही करना है. Okay, so first of all मुझे क्या करना पड़ेगा, जितनी भी vertices हमारे पास हैं उन सब की हमें eccentricity find out करनी होगी. ठीक है, तो eccentricity के लिए हमें क्या लेना है, यहाँ देखिए eccentricity के लिए हमें क्या लेना है, distance. तो हम सारे vertices के जो भी particular vertices A के लिए हम find out करेंगे eccentricity, तो from A vertex जो भी far vertices हैं जैसे C हो गई, E हो गई, जो आपको दिख रही हैं उनके लिए सबके लिए आप distance calculate कर लीजिए. ठीक है, तो one by one हम एक एक distance या eccentricity find out करते हैं. ओके, फॉर एग्जाम्पल अगर हमें E of A निकालना है, ठीक है, पहले हम A vertex के लिए eccentricity निकालते हैं. तो अगर हम डायग्रामेटिकली देखें तो A vertices के अकॉर्डिंग हमारी C और E vertex, आप F भी ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई भी दो या तीन vertex आप शो कर सकते हैं एग्जाम में, जो भी आपको फारमोस्ट vertices लग रही हैं A से उनके बीच में डिस्टेंस कैलकुलेट कर लेते हैं. तो E of A जो होगा वो क्या होगा, डिस्टेंस बिटवीन A टू C और डिस्टेंस बिटवीन A टू E. ठीक है, तो वो eccentricity हमें कैसे निकालना है, तो मैक्सिमम डिस्टेंस लेना है आपको. तो मैक्सिमम डिस्टेंस मतलब पहले मैं जो भी आपको लगता है डायग्राम से कि आपका मैक्सिमम डिस्टेंस निकल सकता है वो वर्टिसेस हम ले लेते हैं. यहाँ पर जो भी जैसे मैंने बताया कि हम A से eccentricity A के निकालने के लिए जो भी डिस्टेंस फार्मोस्ट डिस्टेंस है वर्टिसेस हम लेंगे, तो A टू C के लिए डिस्टेंस हम eccentricity निकालेंगे तो डिस्टेंस कैसे लेंगे, शॉर्टेस्ट पाथ. तो A टू C का शॉर्टेस्ट पाथ देखिए बहुत सारे पाथ बन सकते हैं, A टू B, B टू D, D टू E, E टू F एंड F टू C, और A टू B, B टू C एंड C टू F. अगर हम ये पाथ लेते हैं, ये इस टाइप से ट्रैवल्स करते हैं तो हमारा शॉर्टेस्ट पाथ आता है, और उसमें हमारी कितनी एजेस आ रही हैं, A टू B वन, B टू F टू, F टू C थ्री. तो द डिस्टेंस बिटवीन A टू C इज थ्री. सिमिलरली फॉर फाइंडिंग डिस्टेंस बिटवीन A टू E, देन A टू B, B टू D, D टू E, और A टू B, B टू F एंड F टू E. कोई भी आप इसमें से पाथ लें आपकी कितनी एजेस आ रही हैं, थ्री. सो eccentricity ऑफ A इज थ्री. सिमिलरली eccentricity ऑफ B, B. तो फॉर फाइंडिंग द डिस्टेंस बिटवीन eccentricity ऑफ B, देन वी हैव टू फाइंड B से जो भी फारमोस्ट vertices आपको लग रही हैं वो ले सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल मैं E ले लेती हूँ, C ले लेती हूँ, कुछ भी. तो डिस्टेंस बिटवीन B टू C एंड डिस्टेंस बिटवीन B टू E. तो B टू C में क्या होगा, वन एंड टू, B टू F एंड F टू C इज टू, E के लिए वन एंड टू, ये. ठीक है, सिमिलरली नाउ eccentricity ऑफ C. सिमिलर वे में C के लिए फारमोस्ट आप ये ले सकते हैं, A ले सकते हैं, D ले सकते हैं, जो भी आपको लग रही है. फॉर एग्जाम्पल तो C के लिए हम ले लेते हैं C टू A और C टू D. तो डिस्टेंस बिटवीन C टू A इज C टू F, F टू B एंड B टू A, तो थ्री हो गया, और D के लिए वन, टू एंड थ्री. ठीक है, नाउ इसेंट्रिसिटी ऑफ D. आपको जितनी भी वर्टिसेस आपको ग्राफ में दी हुई है हर वर्टिसेस के लिए हमें इसेंट्रिसिटी फाइंड आउट करनी है. नाउ फॉर फाइंडिंग D, आपकी फारमोस्ट वर्टिसेस आप C ले लीजिए. ठीक है, तो आपको जो भी लेनी है, तो डिस्टेंस बिटवीन हम ले लेते हैं डी टू सी इज अगेन, डी टू सी में क्या होगा, डी टू ई, ई टू एफ एंड एफ टू सी. आप अगर और कोई वर्टिस इससे ज्यादा नहीं आएंगी, इससे कम ही आएंगी. नाउ फॉर ई टू इसेंट्रिसिटी ऑफ ई, नाउ फॉर इसेंट्रिसिटी ऑफ ई आई विल टेक फारमोस्ट ले सकते हैं आप ई के लिए, ए ले सकते हैं, सी ले सकते हैं. अगर हम लेते हैं डिस्टेंस बिटवीन ई टू ए और
आप वो और भी लेंगे तो भी इससे ज्यादा ही नहीं आएंगी, सब कम ही आएंगी. तो ई टू ए में देखिए 1, 2 and 3, मतलब ई टू डी, डी टू बी एंड बी टू ए इज 3. नाउ इसेंट्रिसिटी ऑफ एफ, लास्ट हमारी वट इज बची एफ. एफ के लिए अगर हम फार्मोस देखें, ए है आपकी ऐसे, तो डिस्टेंस ऑफ एफ ऑफ ए तो 1 and 2, ये हो गया 2. ठीक है, और कोई अगर आप देखें तो इससे कम नहीं, इससे ज्यादा कोई भी नहीं आएगी. अगर मैं फॉर एग्जाम्पल डी भी ले लूँ, एफ टू डी, यहाँ देखिए एफ टू डी, तो ई टू सॉरी एफ टू ई 1 and E2D is 2, तो अगेन 2 ही आए. तो दिस इज हाउ कैलकुलेट द इसेंट्रिसिटी ऑफ एवरी वर्टेक्स. नाउ फॉर नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन इज डायमीटर. सो डायमीटर तो हमारे पूरे ग्राफ का ही होगा, डी ऑफ जी का. एज वी ऑलरेडी डिस्कस दैट डायमीटर इज द कैन बी डिफाइन एज अ मैक्सिमम इसेंट्रिसिटी अमंग द वर्टिसेस ऑफ जी. मीन्स कि आपकी जितनी भी इसेंट्रिसिटी आई है सारे वर्टिसेस में, इसमें मैक्सिमम वैल्यू क्या है? 3 मैक्सिमम वैल्यू है. आप देखिए 3 से ऊपर एक भी कोई वैल्यू नहीं आई है, इसका मतलब डायमीटर ऑफ जी इज 3. एंड रेडियस इज मिनिमम इसेंट्रिसिटी, एंड मिनिमम वैल्यू हमारी क्या आई है इसेंट्रिसिटी में? 2. तो हमारा रेडियस हो गया 2. तो पूरे किसी भी पर्टिकुलर ग्राफ का इसेंट्रिसिटी, डायमीटर और रेडियस इस तरीके से निकालते हैं. और अगर क्वेश्चन में लेंथ गिवन नहीं भी है तो ऑटोमेटिकली डिफॉल्ट में हम आपका डिस्टेंस इसेंट्रिसिटी फाइंड आउट करने के लिए आपको डिस्टेंस फाइंड आउट करना ही पड़ेगा. तो दिस इज ऑल अबाउट द डिस्टेंस इसेंट्रिसिटी डायमीटर एंड रेडियस. इफ यू हैव एनी क्वेरी देन यू कैन आस्क अस, एंड इफ यू लाइक आवर वीडियो देन प्लीज शेयर इट. थैंक यू.